क्या आपको पता है आप अपने YouTube की वीडियो की ऑडियो क्वालिटी को 10x बेटर कर सकते हैं कंपेयर टू अपनी अदर YouTube वीडियो की ऑडियो क्वालिटी से। आपको पता होगा कि आजकल जो AI बेस्ड सॉफ्टवेयर होते हैं या फिर जो वेबसाइट वगैरह होती है वो कितनी ज्यादा एडवांस लेवल पर यहाँ पे काम कर रही है। और ऐसी एक वेबसाइट है विच गिव ए गुड वॉइस बाय रिमूविंग नॉइज फ्रॉम योर वॉइस। तो ट्राई करके देखते हैं इस वेबसाइट को कि ये जो है वो किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से जो है अपनी वॉइस में से नॉइज को रिडक्ट करके उसको कैंसिल यहाँ पे करता है। तो इस वीडियो में जो है मैंने ना तो कोई माइक लगाया है और ना कुछ यहाँ पे कुछ और लगाया है। इस वीडियो में जो है आपको यहाँ पे नॉइज भी सुनाई दे रही होगी। अब मैं इस वीडियो को जो है यहाँ पे कन्वर्टेबल करके बताऊंगा, आपको एनहेंस करके यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सिंपली जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ तो सिंपली आप देख सकते हैं कि अब जो है मेरी वॉइस एकदम शार्प हो गई होगी और इसका जो है इनहेंस बहुत अच्छा है। तो ये AI टूल जो है हमारी वॉइस को इतना ज्यादा इनहेंस कर देता है जितना कि जो है वो प्रीमियर प्रो और ऑडासिटी भी नहीं कर पाते हैं। ये बहुत ही एडवांस लेवल पे काम करता है और इसकी जो वॉइस मेरे को लगी ना वो बहुत ही क्रिस्पी और क्लीन यहाँ पे लगी। अब बात करते हैं कि आपको जो है वो अपनी वॉइस को किस तरीके से यहाँ पे क्लीन और शार्प यहाँ पे करना है, वो हम जो है स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले ये सब काम करने के लिए आपको जो है अपनी वीडियो जो होती है उसको सबसे पहले आपको ऑडियो में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये ऑडियो में कन्वर्ट करने के लिए जो है आप कोई सॉफ्टवेयर का यूज भी यहाँ पे कर सकते हैं या फिर जो है आपको बहुत सारी वेबसाइट गूगल पे मिल जाएगी, उनका यूज करके जो है आप अपनी वीडियो को जो है वो ऑडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आपकी जो ऑडियो जब इसमें जो वीडियो जो होती है उसको ऑडियो में अगर आप कन्वर्ट कर लेते हैं तब आगे का प्रोसेस में जो है आपको लैपटॉप पे यहाँ पे बताने वाला हूँ। सो इसके लिए जो है आपको सबसे पहले गूगल पे आ जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एडोब पॉडकास्ट। ठीक है, एडोब पॉडकास्ट आप जैसे यहाँ पे सर्च करेंगे तो सबसे पहली जो वेबसाइट अपने पास आ रही है सिंपली उसको जो है यहाँ पे हमें ओपन कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पे ओपन करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको ऊपर की ओर एक ऑप्शन दिखाई देगा क्विक टूल्स का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और सिंपली आपको इनहेंस स्पीच का जो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है सिंपली आपको जो है वो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आपको इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है हमारे से जो हमारी जो वॉइस है यानी कि हमारी जो ऑडियो है वो हमारे से जो है यहाँ पे अपलोड करवाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैक्सिमम जो साइज होती है अपनी ऑडियो की वो 500 MB यहाँ पे मैक्सिमम यहाँ पे ये बता रहा है। तो यहाँ पे जो है आप बात करेंगे कि हम जो है अपनी वॉइस को किस तरीके से इनहेंस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो अपलोड का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है सिंपली उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जैसे कि मेरी ये वाली वॉइस जो है मैंने अपनी वीडियो से ऑडियो में कन्वर्ट की थी तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे ले आता हूँ। अब ये जो है अपनी वॉइस को इनहेंसिंग कर रहा है, ये जो है वो 1 मिनट से कम समय यहाँ पे लेगा अपनी वॉइस को जो है इनहेंस करने में। इसने हमारी वॉइस को जो है वो इनहेंस यहाँ पे करके दे दिया है। अब सिंपली जो है मैं इसको जो है सबसे पहले तो एक नॉर्मल स्पीच में यहाँ पे सुनना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे सुनता हूँ। तो इस वीडियो में जो है मैंने ना तो कोई माइक लगाया है और ना कुछ यहाँ पे कुछ और लगाया है। अब मैं जो है इसको ऑन करके यहाँ पे देखता हूँ कि ये हमारी जो वॉइस है वो कितने शार्प यहाँ पे आ रही है। इस वीडियो में जो है मैंने ना तो कोई माइक लगाया है और ना कुछ यहाँ पे कुछ और लगाया है। इस वीडियो में जो है आपको यहाँ पे नॉइस भी सुनाई दे रही होगी। अब मैं इस वीडियो को जो है यहाँ पे कन्वर्टेबल करके बताऊंगा, आपको एनहेंस करके यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सिंपली जैसे मैं इसको ऑन, तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो है आप इस AI टूल से अपनी वॉइस को शार्प और नॉइस रिडक्शन वाले यहाँ पे बना सकते हैं। सिंपली आपको डाउनलोड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है और ये जो आपकी वॉइस है यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। सो आपको पता चल गया होगा कि आपको किस तरीके से जो है अपनी वॉइस को नॉइस रिडक्शन वाली और इनहेंस करके जो है उसको एक क्लीन वॉइस में कन्वर्ट करना है। वो सारा डिस्कशन जो है मैंने इस वीडियो में आपके साथ कर लिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिया करो ताकि आपको जो है हमारे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज में कुछ नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, कीप स्माइल।